दोस्तों, कोई चाहता है कि कुछ शरारत की जाए? ओह, खुद छोटे बंदरों की तरह। मैं मुझे बंदर बहुत पसंद है। 5 नटखट बंदर कूद रहे थे बिस्तर पर, उनमें से एक गिरा सिर के बल। मम्मी ने जब फोन किया तो डॉक्टर ने कहा, एक भी बंदर अब नहीं कूदेगा बिस्तर पर। अरे ये तो मजेदार है, मुझे बिस्तर में कूदने में मजा आ रहा है। 4 नटखट बंदर मस्ती कर रहे थे पेड़ पर, उसमें से एक गिरा, चोट लगी घुटने पर। डैडी ने ये देखा और मुझसे कहा, एक भी बंदर अब नहीं चढ़ेगा पेड़ पर। मुझे लगता है डैडी सही थे, बंदरों को पेड़ पर लटकने में मजा आता ही है। 3 नटखट बंदर भाग रहे थे खेत में, उसमें से एक गिरा, चोट लगी हाथ में। भाग कर किसान आया, देख कर चिल्लाया, एक भी बंदर अब नहीं भागेगा खेत में। वो किसान बहुत गुस्से में था। मुझे लगता है बंदरों को खेत में नहीं, जू में होना चाहिए। 2 नटखट बंदर लड़ रहे थे बर्फ में, उनमें से एक गिरा, चोट लगी घुटने में। बाहर आई टीचर, उसने कहा, ओ एक भी बंदर अब नहीं लड़ेगा बर्फ में। वाह, बंदर होना वाकई कितना मजेदार है। बंदरों के लिए बर्फ बहुत ठंडी है, इसलिए वो जंगल में रहते हैं। एक नटखट बंदर चढ़ गया ऊंचाई पर, गिरा जब ऊंचाई से तो चोट लगी आंख पर। मम्मा बाहर आई जब उसका रोना पड़ा सुनाई, अब एक भी बंदर नहीं चढ़ेगा ऊंचाई पर। ओह, अब से मुझे ज्यादा ध्यान से रहना पड़ेगा। तुम छोटे शरारती बंदर, ये बहुत मजेदार था। वक्त है तैरने का पूल में, शार्क के साथ खेला कूल है। काश समुंदर में होती शार्क, हम तैरते साथ साथ। देखो वहाँ क्या है, जादू सी दुनिया, पानी में भी एक बड़ी शार्क फैमिली। Baby shark, ba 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 ba. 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 Awesome! देखो वहाँ क्या है, जादू सी दुनिया, पानी में भी एक बड़ी शार्क फैमिली। Mama shark, mama shark, mama mama mama. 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 ओह देखो, सिस्टर शार्क। Sister shark, sa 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 sa. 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 Yay! Whoa! देखो वहाँ क्या है, डैडी शार्क गा रहे हैं हमारे लिए एक बड़ी शार्क फैमिली। Daddy shark, da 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 da. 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 देखो भैया shark, brother shark, da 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 da. Brother shark, da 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 da. Brother shark,
देखो क्या है। ग्रैंडमा शार्क बना रही है स्कार्फ मेरे लिए, एक बड़ी शार्क फैमिली। Grandma shark, ga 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 ga. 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 Swimming का समय खत्म हो रहा है, किनारे पे जाने का वक्त हो रहा है। जाने से पहले कहें गुड बाय, एक और शार्क को देखो मेरे भाई। उसे देखो वहाँ वो है जहाँ, ग्रैंडपा शार्क बजाते गिटार यूं ही, एक बड़ी शार्क फैमिली। ग्रैंडपा शार्क, पा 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 पा। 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 बाय बाय शार्क्स, बाय बाय शार्क्स, बाय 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 बाय। बाय बाय शार्क्स, बाय बाय शार्क्स, बाय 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 बाय। बाय बाय शार्क्स, बाय बाय शार्क्स, बाय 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 बाय। बाय बाय शार्क्स, बाय बाय शार्क्स, बाय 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 बाय। वाओ, मैंने अभी एक मजेदार सपना देखा। हम सभी शार्क्स के परिवार के साथ समंदर में स्विमिंग कर रहे थे। हे दोस्तों, देखो इन शानदार बतखों को। मैंने पहले कभी ऐसी रंगीन बतखें नहीं देखी। मैंने भी नहीं। हे, 5 छोटे बतख है 5 बूम बडीज के लिए। ओ, लगता है मम्मी बतख पूरी तरह से व्यस्त है। हाँ बेचारी। चलो मम्मी बतख की मदद करते हैं छोटी बतखों को गिनने में। गुड आइडिया। हाँ, इसमें मजा आएगा। 5 छोटे बतख गए तैरने दूर पहाड़ों के ऊपर। मम्मी ने कहा क्वैक क्वैक क्वैक, पर 4 छोटी बतख ही आए लौट। 1 2 3 4। हे, 5वीं बतख कहाँ गई? मुझे नहीं पता, पर मैं उसे ढूंढने जा रहा हूँ। बढ़िया आइडिया है निको। हम बाकी 4 को देखते हैं। 5 छोटे बतख कहाँ गए हो? मम्मी को क्यों परेशान करते हो? 4 छोटे बतख गए घूमने दूर पहाड़ों के ऊपर। मम्मी ने कहा क्वैक क्वैक क्वैक, पर 3 छोटे बतख ही आए लौट। 1 2 3। ओह नो। ओह, अरे चौथी बतख कहाँ गई? वो अभी यही थी। ओके दोस्तों, मैं उसे ढूंढने जा रही हूँ। ओके विंडी, गुड लक। 5 छोटे बतख कहाँ उड़ जाते हो जब टाटा बाय बाय कहते हो? 3 छोटे बतख गए उड़ने दूर पहाड़ों के ऊपर। मम्मी ने कहा क्वैक क्वैक क्वैक, पर 2 छोटे बतख ही आए लौट। 1 2 2। सिर्फ 2। ओह, फिर से तीसरी छोटी बतख कहाँ भाग गई? मैं उसे वापस लाने जाऊंगा। जाओ, उसे लेकर आओ मार्क। 5 छोटे बतख कहाँ गए हो? मम्मी को क्यों परेशान करते हो? 2 छोटे बतख गए हाइकिंग को दूर पहाड़ों के ऊपर। मम्मी ने कहा क्वैक क्वैक क्वैक, पर 1 छोटी बतख ही आए लौट। 1 1 1। ओह नो। ओह, अब दूसरी कहाँ चली गई? मैं उसे लेकर आऊंगी। नेथन, तुम यही इंतजार करना। ठीक है। 5 छोटे बतख कहाँ उड़ जाते हो जब टाटा बाय बाय कहते हो? ओह, सिर्फ 1 छोटी बतख बची है। घबराओ मत मम्मा बतख, मुझे उम्मीद है बूम बडीज उनको जल्दी ढूंढकर वापस ले आएंगे। 1 छोटे बतख भाग रही थी दूर पहाड़ों के ऊपर। मम्मी ने कहा क्वैक क्वैक क्वैक, 5 और छोटे बतख ही आ गए लौट। 1 2 3 4 5। सब वापस आ गए। सारे बतख खेलने
आखिरकार पांचों छोटे बतख और पांचों छोटे बूम बडीज घर आ गए। हाँ, लेकिन बेचारी मम्मी बतख को देखो, उसे सोने की जरूरत है। मॉर्निंग बूम बडीज। हाँ, उम्मीद है सबको अच्छी नींद आई होगी। हाँ, बहुत बढ़िया। हे, टाइम क्या हुआ है? ओ 8:30 बज गए हैं और स्कूल 9 बजे शुरू होता है। ओह, हमको जल्दी तैयार होना चाहिए, जल्दी। हाँ, मुझे पता है। लीडर को फॉलो करो ताकि हम सब जल्दी तैयार हो सके। बढ़िया आइडिया। मुझे देखो, मैं जैसा करता हूँ वैसा करो। ऐसे बिस्तर ठीक करते हैं, ठीक करते हैं, ठीक करते हैं। ऐसे बिस्तर ठीक करते हैं सुबह सुबह हर रोज। ऐसे बिस्तर ठीक करते हैं, ठीक करते हैं, ठीक करते हैं। ऐसे बिस्तर ठीक करते हैं सुबह सुबह हर रोज। ओके दोस्तों, बिस्तर ठीक हो गया और पहला काम हो गया। अब क्या? ओह, मुझे पता है। तैयार होने का वक्त है। मेरे पीछे आओ। ऐसे चेहरा धोते हैं, धोते हैं, धोते हैं। ऐसे चेहरा धोते हैं सुबह सुबह हर रोज। ऐसे चेहरा धोते हैं, धोते हैं, धोते हैं। ऐसे चेहरा धोते हैं सुबह सुबह हर रोज। हे, मुझे देखो। इस तरह से ब्रश करते हैं, करते हैं, ब्रश करते हैं। इस तरह से ब्रश करते हैं सुबह सुबह हर रोज। इस तरह से ब्रश करते हैं, करते हैं, ब्रश करते हैं। इस तरह से ब्रश करते हैं सुबह सुबह हर रोज। देखो दोस्तों, दांत मोती जैसे सफेद दिख रहे हैं। ये मजेदार है, लेकिन अगर हमें स्कूल बस पकड़ना है तो काम करते रहना होगा। सही कहा। अब मेरे पीछे आओ, चलो। इस तरह बाल बनाते हैं, बनाते हैं, बनाते हैं। इस तरह बाल बनाते हैं सुबह सुबह हर रोज। इस तरह बाल बनाते हैं, बनाते हैं, बनाते हैं। इस तरह बाल बनाते हैं सुबह सुबह हर रोज। हे, अब मुझे देखो। इस तरह जूते बांधते हैं, बांधते हैं, बांधते हैं। इस तरह जूते बांधते हैं सुबह सुबह हर रोज। इस तरह जूते बांधते हैं, बांधते हैं, बांधते हैं। इस तरह जूते बांधते हैं सुबह सुबह हर रोज। बस आ गई। चलो बडीज, अपना नाश्ता मत भूलना। स्कूल ऐसे जाते हैं, जाते हैं, जाते हैं। स्कूल ऐसे जाते हैं सुबह सुबह हर रोज। स्कूल ऐसे जाते हैं, जाते हैं, जाते हैं। स्कूल ऐसे जाते हैं सुबह सुबह हर रोज।